अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, नई वीडियो में खुश आमदेद। एक और नई मालूमाती वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में आप जानेंगे बेहतरीन सेल्फी का राज, छींक को रोकने का अंजाम, दुल्हा दुल्हन किराए पर दस्तयाब, सोने का तरीका जो आपको मफलूज कर सकता है, और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि स्मार्टफोन्स नींद के दुश्मन और ऐसी ही कुछ हैरान कुन हकायक जिनसे आपकी मालूमात में इजाफा होगा। तो इन हकायक को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखना बहुत जरूरी है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा। नाजरीन, क्या सेल्फी लेना एक आर्ट है, साइंस है या ज़हनी बीमारी है? इन तमाम बातों का जवाब हर शख्स के नजदीक मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन ये एक हकीकत है कि सेल्फी के बढ़ते रुझान की बदौलत कॉस्मेटिक सर्जरी करवाने वालों की तादाद में भी इजाफा हुआ है। 2013 में कॉस्मेटिक सर्जन डॉक्टर बोर्स ने पहली बार बताया कि ज्यादातर नौजवान जो कि ज्यादा से ज्यादा 20 साल की उम्र तक के हैं, अपनी नाक की साख तब्दील करवाने के लिए सर्जरी करवाते हैं। जब नौजवानों से पूछा गया कि वो नाक की सर्जरी क्यों कराते हैं, तो उनका जवाब होता कि ये सेल्फी में ठीक नजर नहीं आती। लेकिन ये असल मसला नहीं था। गुज़श्ता माह JAMA फेशियल प्लास्टिक सर्जरी में एक मुहक्किक ब्रिटनी वार्ड की रिपोर्ट शाया हुई, जिसमें बताया गया कि कम फासला से ली जाने वाली तस्वीर, जैसा कि सेल्फीज में नाक बिगड़कर ज्यादा बड़ी नजर आती है, 1 फुट के फासले से ली जाने वाली तस्वीर में नाक अपने आम साइज से 30% ज्यादा बड़ी नजर आती है। तहकीक के मुताबिक जब 5 फुट के नॉर्मल फासले से कोई तस्वीर बनाई जाती है तो इसमें किसी शख्स के खतोखाल, जिनमें नाक भी शामिल है, नहीं बिगड़ते। अगर आपको भी लगता है कि सेल्फी में आपकी नाक बड़ी नजर आती है तो एक बार अपने साथी से कहकर थोड़े फासले से तस्वीर बनवाएं, यकीनन पहले से मुख्तलिफ नजर आएगी। आप इस तरीके से सेल्फी लेकर अपनी राय जरूर बताइएगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब चलते हैं दूसरे फैक्ट की तरफ। जैसा कि हम जानते हैं कि खांसी और छींक से बीमारियां फैलती हैं, लेकिन उन्हें रोकना भी जानलेवा हो सकता है। इसका अंदाजा ब्रिटिश मेडिकल जर्नल में शाया होने वाली एक तहकीक में हुआ। इसमें बताया गया कि बरतानिया से ताल्लुक रखने वाले 34 साला शख्स ने नाक और मुंह बंद करके छींक रोकने की कोशिश की, जिसके नतीजे में इसका हलक फट गया। तहकीक में बताया गया कि छींक को नाक या मुंह बंद करके रोकना खतरनाक हो सकता है, इससे बचना चाहिए। ये बहुत सी पेचीदगियों का बायस बन सकता है। लंदन के यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ल्यू शाम के कंसल्टेंट एंथनी एम्ट ने टाइम मैगजीन को बताया कि अगरचे मुआशरती तौर पर ये काबिल कबूल नहीं, लेकिन महफूज तरीका यही है कि जब भी छींक आए जोर से छींके और जरासीमों को टिश्यू पर रोकें। उन्होंने बताया कि जब आप छींकते हैं तो हवा 150 मील फी घंटा की रफ्तार से बाहर निकलती है। अगर आप हवा का ये दबाव सीने में ही रखेंगे तो ये बहुत नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए बहुत एहतियात करें। दोस्तों, आपको अगले दिलचस्प फैक्ट की जानिब लिए चलते हैं। चीन में कुछ शॉपिंग मॉल्स ने दुल्हा और दुल्हन को किराए पर देने की एक नई सर्विस शुरू की है। इस सर्विस में ऐसे ग्राहकों को साथी फराहम किया जाता है जो शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने आए हों और उन्हें अशिया के इंतखाब और उन्हें उठाने के लिए किसी साथी की जरूरत हो। ये सर्विस चीन के शुमाली सूबा हिबेई के शहर हानदान में शुरू की गई। हानदान के शॉपिंग मॉल्स में नौजवान लड़के खूबसूरत टाइयों के साथ नफीस सूट जेबतन करके सिर्फ 1 युआन 13 सेंट में आधे घंटे के लिए अपनी खिदमात फराहम करते हैं। खानदान के अलावा ये सर्विस मुल्क के दूसरे शहरों में भी शुरू की गई है। सर्विस शुरू करने वाली कंपनी ने बताया कि उनकी ग्राहक 20 से 40 साल की ऐसी खवातीन होती हैं जो अकेले शॉपिंग नहीं कर सकती, जिन्हें समझ नहीं आता कि क्या चीज खरीदी जाए, या वो सोशल मीडिया पर किसी के साथ तस्वीर बनवाकर अपलोड करना चाहती हैं। कंपनी का कहना है कि वो दुल्हा और दुल्हन सिर्फ शॉपिंग के मकसद के लिए ही किराए पर देते हैं। आपको ये पॉलिसी कैसी लगी, अपनी राय जरूर दें। नाजरीन, हमारा अगला फैक्ट आपको बहुत बड़े नुकसान से बचा सकता है।
काम पर बहुत ज्यादा थक जाने की सूरत में आपने कभी अपने सर को बाजू पे रखकर जरा देर सोने की कोशिश की होगी। यकीनन हम सब ऐसा ही करते हैं, लेकिन अगर ज्यादा लंबे अरसे तक यही अमल रोजाना किया जाता रहे तो इसके नताइज बहुत मनफी निकल सकते हैं, जैसा कि हाल ही में चीन की योंग नामी खातून के साथ हुआ। हरबन चीन से ताल्लुक रखने वाली 28 साला योंग दफ्तरी काम करती हैं। काम के दौरान 1 घंटे की लंच ब्रेक में वो अपने डेस्क पर अपना बायां बाजू रखकर अपना सर इससे टिकाकर सो जाती। बाजू को रोजाना बतौर तकिया इस्तेमाल करने के बाद कई बार जब वो उठती हैं तो इनकी उंगलियां सूजी हुई और सुन्न हो जाती थी, लेकिन उन्होंने इस पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी। यहाँ तक कि 3 माह कबल जब वो दफ्तर में एक दिन अपनी नींद से उठी तो इनको अपना बायां बाजू सिरे से महसूस ही ना हुआ। मतलब ये कि इसमें जैसे कोई जान ना थी। इससे कबल भी उन्हें इसी तरह थोड़ी बहुत सनसनी महसूस हुई थी, लेकिन ये सिर्फ चंद लम्हों की बात थी। इस बार इनका बाजू काफी देर तक सुन रहा और इसे छोटी मोटी अशिया पकड़ने में भी मुश्किल का सामना करना पड़ा। वो डॉक्टर के पास गई। उन्हें जरा सी भी उम्मीद ना थी कि इनका मसला इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि इसके इलाज के लिए सर्जरी जरूरी होगी। अभी तक उन्हें ये अंदाजा भी नहीं था कि इस हालत की असल वजह इनका रोजाना बाजू को तकिया बनाकर सोना है। रोजाना की बुनियाद पर सर को बाजू पर रखने से हथेली की रगें मुतासर होती हैं, जिससे हथेली और उंगलियां हिलाने में मुश्किल पेश आती है। इस तरह हाथ और उंगलियां सुन्न होने पर योंग को किसी तजर्बाकार फिजिशियन से राब्ता करना चाहिए था। यहाँ तक कि इनका बायां बाजू इनके कंट्रोल से बाहर हो गया और नौबत सर्जरी तक आ पहुंची। डॉक्टर हजरात अमूमन खबरदार करते हैं कि नींद के दौरान अपने बाजू को तकिए के तौर पर इस्तेमाल न किया जाए, खसूसन अगर आप काफी लंबे अरसे तक यही आदत अपनाते हैं तो इससे आंखों पर दबाव बढ़ता है, दिमाग की तरफ खून का बहाव कम हो जाता है और यहाँ तक कि इससे निज़ाम इंतजाम भी मुतासिर होता है। इसलिए जो नाजरीन ये आदत रखते हैं वो फौरन छोड़ दें। दोस्तों, अगला फैक्ट भी नींद से ही मुतल्लिक है, मगर स्मार्टफोन से खास है। चीनी इंटरनेट सार्फिन से नींद के बारे में किए गए एक सर्वे के मुताबिक 1990 के बाद पैदा होने वाले अफराद में से 60% लोग स्मार्टफोन्स बहुत ज्यादा और रात गए तक इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से वो अच्छी नींद लेने से महरूम रहते हैं। इंटरनेट सार्फिन दिन में औसतन 7 घंटे सोते हैं, लेकिन इनमें से 56% अच्छी नींद नहीं सो पाते। चीन के 10 बड़े शहरों, जिनमें बीजिंग, शंघाई, ग्वांगझो और शेंजिन शामिल हैं, में 18 तक 50 साल के 2000 लोगों का एक ऑनलाइन सर्वे किया गया। चाइनीज स्लीप रिसर्च सोसाइटी की रिपोर्ट के मुताबिक आईटी से मुतल्लिक लोग नींद की किल्लत के ज्यादा शिकार होते हैं। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 1990 के बाद पैदा होने वाले 12% अफराद नींद की किल्लत का शिकार रह चुके हैं और 75% लोगों की नींद पर मुख्तलिफ किस्म के जज्बात जैसे बेचैनी और उदासी ने बुरे असरात मुरतब किए हैं। इनमें से तकरीबन 31% अफराद ने कहा कि उन्हें नींद आने में 30 मिनट लग जाते हैं और 0.9% के मुताबिक वो सोने के लिए मंशियात का इस्तेमाल करते हैं। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक 1990 के बाद पैदा होने वाले अफराद, खसूसन 1995 के बाद पैदा होने वाले लोग सोने से पहले अपने स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल करते हैं। इनमें से 60% सोने से पहले तकरीबन 80 मिनट तक चैटिंग या ऑनलाइन वीडियोस देखने के लिए मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं। यही वजह है कि ऐसे तमाम अफराद एयर प्लग और सोने में मदद देने वाली मसनूआत की सबसे बड़े खरीदार बन चुके हैं। आप भी गौर कीजिए, आप भी इस मसले का शिकार तो नहीं, और अगर आप में सोने से पहले स्मार्टफोन को यूज करने की आदत है तो इसको छोड़ दीजिए या फिर कम कर लीजिए, वरना नौबत आपको भी नींद आने तक पहुंच सकती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की मालूमाती वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से आगाह कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो बर वक्त और हर वक्त आप तक पहुंच सके। नई वीडियो के आने तक इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।